नमस्कार मी सुदांत गंगावणे भिवंडीमध्ये मी आहे आणि भिवंडीमध्ये यापूर्वी मी अनेकदा येऊन गेलेलो होता भिवंडीमध्ये रोटी कपडा मकान या विषयावर चारण्यापासून तर एक रुपयापर्यंत मीटरने हा कापड इथे तयार व्हायचा आज भिवंडीमध्ये साधारण सात लाख पॉवर लूम आहेत त्यापैकी अडीच का ते तीन लाख पॉवर लूम हे बंद पडले त्याचे कारण काय की मधला कोविडचा काळ त्याच्या आधीचा जीएसटी आणि नंतर नोटबंदी याच्यामुळे भिवंडीतले जे पॉवर लूमचे जे कामगार आहेत त्यांचं कंबरडम उडेल आणि त्यांना सांभाळणारे जे वेगवेगळे घटक जे आहेत ते एकमेकांवर अवलंबून असतील म्हणजे भीम भरणा भरणारा असेल किंवा डाईंग करणारा असेल अजून दुसरा काळ असेल ट्रान्सपोर्ट असेल हे जे एकमेकांवर ते यान सप्लाय करणारे असतील ही सगळी लोक ही एकमेकांवर साखळीमध्ये विधली होती त्यांची अवस्था आता वाईट झालेली हे माझ्या मागे जे आहे ना ते बंद पडलेले पॉवर लूम आहेत असेच पॉवर लूम अजून काही ठिकाणी आहेत माझ्या सोबत आहेत तिरुपती जे आता सध्या भिवंडीतली जी सगळी संघटना आहेत जे भीम भरतात म्हणजे भीम भरतात म्हणजे काय की जिथे धागे विणले जातात एक मोठा असा एक गोल राऊंड असतो त्यात तो धागा लपेटला जातो आणि मग तो मशीनला पुढे सरकावला जातो तिथून ती, ती प्रक्रिया होते त्याची संघटना आहे त्याची प्रमुख आहेत त्यांची काय मागणी ते बघूया सांगितलं होतं की जी भिवंडीची जी पॉवरलूम भीम संघटना आहे त्याचे जे प्रेसिडेंट आहे ती संघटना आहे त्याचे जे प्रमुख आहेत सध्या तिरुपती म्हणून आहेत ते माझ्या ते माझ्या समोर आहेत पद्मशाली समाजाचे आहेत भिवंडीमध्ये हा समाज खूप मोठ्या प्रमाणात राहतो त्याचबरोबर इथे सगळ्या समाजाचे लोक आहेत नुसता पद्मशाली समाज नाहीये इथे हो मुस्लिम देखील आहेत अन्य समाजाचे लोक आहेत हिंदू समाजाचे लोक आहेत स्थानिक भूमिपत्र सुद्धा आहेत काय नेमकं कारण आहे पॉवर लूम असे बंद पडायला ते त्यांच्याकडून माहिती घेऊ मला एक सांगा की काय प्रॉब्लेम आहे नेमकं कि एकदम शॉर्ट मोजिशन की अध्यक्ष है, दिन्दी है। हाँ। सर यह भिंडी पावर रूम बंद पड़ने का कारण नोटबंदी से धीरे नोट धीरे एक तो नोटबंदी उसके बाद जीएसटी उसके बाद अपना जो कोविड इसके बाद कोविड से अभी थोड़ा उभर रहे फिर केंद्र सरकार ने पावर बिल ने इतना बढ़ाया राज्य सरकार बहुत पावर बिल बढ़ाया तो कितना बड़ा है अभी चार रुपए के ऊपर है अभी फिर से ना तीस पैसा पैंतीस पैसा और टोरंट आने से पहले यहाँ यूनिट का भाव क्या चल रहा है टोरंट आने से पहले हमको एक रुपए पर यूनिट देते थे उससे हाँ। पहले सवा रुपए पर लूम फिक्स दे देते दे रूम का अच्छा फिर टोरंट आने के बाद इतना जबरन वसूल करने लगा है अभी क्या रेट है का आने के आने अभी है? हमको आठ रूपए का हो पर है अभी अप्रैल से नौ रूपए हो रहे है। और इसका मतलब हमको सरकार ने फिफ्टी परसेंट सब्सिडी देते हैं उसका हिसाब से साढ़े चार रूपए तक अभी पड़ेगा फिर भी आजाद अभी चार है तेलंगाना में तो नब्बे पैसा है ऐसा यूपी में तो छह सौ यूनिट फ्री है तमिलनाडु में फ्री है ऐसा बहुत जाते बोले तो ना इतना ज्यादा है ना इधर महाराष्ट्र में बहुत ज्यादा है एक लेबर का भी ना बिल भर नहीं सकता है वो कमाता है पाँच हजार रुपया महीने का दस हजार आठ हजार अभी अभी मुझे एक एक बात बताइए ये टोटल मैं जब स्टोर खबर की थी उस समय तो ग्यारह लाख के आसपास पावर रूम अभी सात लाख हो गए आप बोल रहे कि अभी और कम हो गए तो कितने हैं अभी अभी सात लाख से भी कम है साढ़े छह लाख तक होगा और उसमें भी आधा लूम अभी पावर लूम बंद है आधा से ज्यादा यानी कम से कम दो अढ़ाई लाख पावर लूम चल रहा है तीन साढ़े तीन लाख पावर लूम अभी भी बंद है ऐसा ही पूरा बंद पड़ा है और जब से ये अपना आयकर एक्ट में पैंतालीस दिन पेमेंट पैंतालीस दिन का अंदर भरना पड़ेगा नहीं तो तीस परसेंट तीस परसेंट गवर्नमेंट को टैक्स भरना क्या कानून है ये आयकर एक्ट में ऐसा बदलाव किया अगर पैंतालीस दिन से पेमेंट नहीं किया सामने वाला अपन माल बेचा है उसको हम उधार में देते हैं तो वास्तव में नब्बे दिन में एक सौ बीस दिन में देते थे अब सरकार ने नियम लगाया पैतालीस दिन का अंदर पेमेंट ले लो अगर सामने वाला छियालीस दिन हो गया तो उसमें का थर्टी परसेंट गवर्नमेंट को इनकम टैक्स करना पड़ेगा ये ये नियम कब कवर ये नियम एक तारीख से अभी ये नियम तो बनाया जब पार्लियामेंट में सबको एक, एक सौ अड़तालीस लोकसभा सदस्यों को बाहर कर दिया ना करके ये कानून पास किया जनवरी असर अभी दिश्टा। एक, एक महीना अप्रैल से यह लागू हुआ हो गया हाँ। तो इसे लेना जब से यह कानून पास हुआ तभी से ना छोटा इन्वेस्टमेंट तो बुनकर लोग है हमको पैंतालीस दिन, दिन में पैसा आने वाला नहीं तो हम क्यों उसके जो पैसा डाले इधर उधर लाके और तीस परसेंट नुकसान हो जाएगा तो कारखाना भेज गलत काम किया मोदी बहुत बहुत बड़ा गलत है बहुत बड़ा गलत है जीएसटी से जीएसटी भी लगा जीएसटी लगा, लगा है लेकिन पहला बारह परसेंट बढ़ा है थे, फिर बाद में पांच परसेंट किया जीएसटी से हमको आसान नहीं होता है क्यूँकी स्पिडिंग मिल वाला बर्त है इधर हमको उसको रिफंड मिलता है और उससे तो ये नहीं अभी पांच परसेंट है चलो ठीक है इससे लेकिन ये आयकर एक्ट और पावर बिल और ये टोरेंटो ये तीनों लेकर ना हमको पूरा लेके डूब रहे हैं और ऐसा दो चार साल का अंदर भिवंडी में पावर लूम बिल्कुल नहीं रहेंगे एक जमाना मुंबई में रहते थे चौसठ कंपोजिट मिल अभी जैसा जीरो हो गया कौन सा कौन सा कपड़ा यहाँ तैयार होता है हर कपड़े तैयार है। हर कपड़े विश्व में जितना पहनने वाला कपड़ा है उतना कपड़ा भिवंडी में तैयार होता है और जितना कपड़ा एक्सपोर्ट होता है भारत का उसमें साठ परसेंट अपना भिवंडी है क्या क्या रहता है हर चीज हर चीज और जो लोग पहनता है ना अंदर का अंडरवेयर से लेकर साड़ी और ये क्या क्या बोलते हैं उसका ये मरत लोग जो पहनने वाला पैंट जिन पैंट और जिन अपना ये कॉटन शूटिंग शर्टिंग ऐसा कोई चीज नहीं है जो भिवंडी में चलता है कफन भी बनता है और हर चीज का जो दवाई में पट्टी बनना है ना ने लेकर पट्टी भी हाँ वो पट्टी भी बनता है सबसे ऊंचा क्वालिटी लेकिन अभी यहाँ दो बार सांसद रह चुके कपिल पाटिल वो कभी यहाँ आए थे कभी देखने के लिए वो तो पावर लूम का नहीं है भाई हर वारम्वार हर समस्या आता है उनको कम से कम बीस आरती दिया महीना पहले भी ऑनलाइन का पहले भी, एक पहले भी भी महीना दिया अब खुद बोल रहे थे मैं बीजेपी के बीजेपी व्यवस्थापक सदस्य हूँ बयालीस साल काम किया एक साल से मैं छोड़ी थी नाराज है नाराज है हमारा रोजी रोटी चला जा रहा है तो काय के लिए बीजेपी का पास अब इतना नाराज हो गया हम बीजेपी को स्थापना किया वाजपेयी ने इधर ना जो अस्सी ही व्यथा है तिरुपतींनी सांगितलं की मी स्वतः भाजपचा इथे संस्थापक संस्थापक सदस्य मेंबर आहे इथे आणि मी त्यांना अनेकदा तक्रारी केल्या तरी सुद्धा माझा ऐकलेलं नाही कारण त्यांच्या पोटावर पाय आलेला आहे म्हणून आता हे सगळं त्यांनी ती संघटन स्थापन करून ह्याचा प्रसार आणि प्रचार करतायत ते अभी आगे जा की जो भी सरकार बनेगी चार जून के बाद उसमें पावर लूम के बारे में क्या करना चाहिए तो पावरलूम का बारे में ना मैं कहला होता हूँ कपड़ा और मकान रोटी कपड़ा और मकान ये तीनों को जीएसटी से बाहर निकालना चाहिए और यार्न का ऊपर स्टेबिलिटी होना चाहिए हमको एक रुपये पा यूनिट पावर बिल पावर लूम के लिए सप्लाई करना चाहिए जैसा अपना कामगारों को भी इधर रहने का व्यवस्था नहीं है ओ, कामगार का कमी होने से वजह से भी अपन घाटा से कामगार को मुफ्त घर देना चाहिए उनका बच्चा लोगों का मुफ्त में पढ़ाई होना चाहिए और उनका अभी कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं मिल रहा है सरकार और पाचा तो सरकार बोल रही है कुछ नहीं मिल रहा है मकान दिया, घर दिया किसी को भी एक आदमी को भी घर नहीं दिया एक कारीगर को भी इधर घर नहीं दिया ये मैं दस साल से हमारा एसोसिएशन अभी पच्चीस साल से इसका डिमांड लेकर केंद्र सरकार तक गए थे शंकर सिंह पेपर पेपर है सब पेपर है मेरा पास जीएसटी का आयकर का विभाग बारे में भी मैं अपना नरेंद्र मोदी जी को पंतप्रधान लेटर लिखा है निर्मला सीतारामन को भी अंग्रेजी में लिखा है तो प्रधानमंत्री कार्यालय से मेरे को फोन आया आप ऐसा लेटर भेजने से कुछ नहीं होगा पोर्टल में भो पोर्टल में भरना चाहिए तो मैं बोला हम इतना शिक्षित नहीं है ना ईमेल और ये पोर्टल हम नहीं चला सकते ये ये एक उत्तर दिया त्यांनी या संपूर्ण व्यवस्थेच्या संदर्भात नरेंद्र मोदी आणि निर्मला सीतारामन यांच्या कार्यालयामध्ये पत्र पाठवलं होतं पण ते म्हणाले की हे तुम्ही असं करू नका तुम्ही ऑनलाईन पोर्टलद्वारे तक्रार करा पण ते त्यांनी सांगितलं त्यांनी स्वतःच सांगितलेलं आहे की आम्ही स्वतः कमी शिकलेलो असल्यामुळे आम्हाला ज्या पद्धतीने आमच्या तक्रारी व्यथा मांडता येतात आम्ही तसं मांडतोय खूप शॉर्टमध्ये त्यांनी त्या समस्या त्यांनी सांगितलेलं आहे की विजेचा दर दर आहे तो दर त्यांनी कमी करावा एक सवा रुपयाच्या आसपास तो विजेचा दर आणावा त्यानंतर आय टीचा जो नवीन नियम लागू केलेला आहे त्या नियमामुळे इथला जो छोटासा का जो कामगार आहे जो व्यापारी आहे तो त्रस्त झालेला कारण त्यांना क्रेडिटवर जर कोणी माल दिला तर तो, तो पंचेचाळीस दिवस क्रॉस झाल्यानंतर त्याला पॅनल्टी बसते आणि त्यानंतर इथले जे काम कामगार आहेत ते कर्मचारी आहेत ते इथले जे लोक आहेत त्यांना कुठेही कोणाचं घर नाही आहे त्यांच्यासाठी स्वतंत्र असं सरकारने एक योजना राबवावी अशा सगळ्या यांच्या ज्या मागण्या आहेत भिवंडीमध्ये पॉवरूमची काय अवस्था आहे मी ते तुम्हाला आता दाखवलेलं आहे आपण या संदर्भात आणखी पुढे जाऊ आणखी काय वे वेगळी काय माहिती मिळते का ते बघू